अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। मैं हूं जैद परी और आप देख रहे हैं परी बाइक मॉडिफिकेशंस। तो फ्रेंड्स, आज मैं रफ़ीक ऑटो एक्सचेंज पे आया हूं। ये कराची में इनका शोरूम है। यूपी मार्केट जो कि नागन चुरंगी के पास है। यूपी मोटरसाइकिल मार्केट, उनमें इनकी शॉप है, शोरूम है। और आपको कोई भी बाइक नेट कैश या इंस्टॉलमेंट पे चाहिए तो आप इनसे परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही ईजी इनका इंस्टॉलमेंट प्लान है। नेट कैश पे भी ये देते हैं। नंबर भी लगा कर देते हैं गाड़ी का। और नंबर के बगैर परचेज़ करना चाहे तो आप नंबर के बगैर भी परचेज़ कर सकते हैं। इनके पास तकरीबन तमाम वैरायटी अवेलेबल है। इनमें से आप कोई भी बाइक ख़रीदना चाहते हैं तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। वीडियो के शुरू में जो है मैंने इनका नंबर दे दिया है, एड्रेस भी मैंने आपको बता दिया है, तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल का रेफ़रेंस देंगे तो उम्मीद है कि आपको कुछ डिस्काउंट भी करेंगे।